नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है अपने YouTube चैनल में। आज सबसे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके सामने जो बेल आइकॉन है उसे भी प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल पाए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। सर्दी, खांसी और जुकाम से है परेशान तो अपने ये घरेलू नुस्खे। खांसी, जुकाम हर बदलते मौसम के साथ आने वाली समस्या है। खांसी बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, एलर्जी, साइनस इन्फेक्शन या ठंड से कारण हो सकती है। लेकिन हमारे देश में हर परेशानी के लिए लोग डॉक्टरों के पास नहीं जाते। हमारे ही किचन में कई ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जो खांसी, जुकाम जैसी छोटी मोटी बीमारियों को फौरन से दूर करते हैं। तो आइए इस वीडियो में हम जानते हैं खांसी जुकाम के लिए रामबाण उपाय अपने ही घरेलू नुस्खे से। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में एक चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी से और जुकाम से काफी राहत मिलेगी। गर्म पानी, जितना हो सके गर्म पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध। बचपन में सर्दियों में नानी दादी घर के बच्चों को सर्दी के मौसम में रोज हल्दी वाला दूध पीने के लिए देती थी। हल्दी वाला दूध जुकाम में काफी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद रहती है जो इन्फेक्शन से लड़ती है। इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुकाम के लक्षण से आराम पहुंचाती है। गर्म पानी और नमक से गरारे। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी, जुकाम के दौरान काफी राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफी पुराना नुस्खा है जो बहुत सारे लोग यूज करते हैं। मसाले वाली चाय। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी, जुकाम में काफी राहत मिलती है। आंवला। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को इजाफा करता है। अदरक, तुलसी। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। अलसी। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से आराम मिलेगा। अदरक और नमक। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन। लहसुन को घी में भून ले और गरम गरम ही खा ले। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। अनार का रस। अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पिपली का पाउडर डालने से खांसी को आराम मिलता है। काली मिर्च। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। आपको इससे आराम मिलेगा। गर्म पदार्थों का सेवन। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी या मसालेदार खाना आदि जैसे से परहेज करें। गाजर का जूस। सुनने में अटपटा लग सकता है लेकिन खांसी जुकाम में गाजर का जूस काफी फायदेमंद होता है, लेकिन बर्फ के साथ इसका सेवन कभी भी ना करें। तो दोस्तों, यही कुछ घरेलू नुस्खे थे जिनके जरिए आप सर्दी, खांसी और जुकाम से बच सकते हैं। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता दीजिए। इनमें से आपको कौन से नुस्खे पहले से पता थे वो भी हमें बता दीजिए। आप में से बहुत सारे लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही जानकारी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप
अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए और याद रखिए, आयुर्वेद ही जीवन है, जीवन ही आयुर्वेद है।